तो हेलो गाइस, वेलकम है मेरे एक और वीडियो में। आज की वीडियो में मैं प्रैक्टिस जोन की जो ऊपर की कंटेनर है वहाँ पे जाऊँगा और रियल चिकन डिनर क्या है दिखाऊँगा आप लोगों को। तो चलिए, मेरे तरह नहीं गए तो आप कभी भी वहाँ तक पहुँच नहीं सकते। पहले इस कंटेनर की यहाँ से ऊपर जाना है, फिर देखिए मैं कैसे करता हूँ और वैसे ही करना पड़ेगा आप सब लोगों को। देखिए यहाँ से ऐसे करके, हाँ, फिर ऐसे एक एक स्टेप मेरे तरह करेंगे तभी आप पहुंच पाएंगे, नहीं तो नहीं पहुंच पाएंगे। फिर यहाँ से यहाँ पर, फिर एक जंप, अब सीधा राइट ऊपर, फिर ऊपर एक इस बस्ते के ऊपर, हाँ इसके ऊपर, और फिर इस कंटेनर के ऊपर से ये एक काट का प्लाई का पीस है, यहाँ से जाकर यहाँ से जंप करेंगे, हाँ, फिर इस ऊपर, फिर इस प्लाई के बाद इस प्लाई में ऊपर उठेंगे, फिर इस प्लाई में उठेंगे, फिर ये ग्रिल के आर पार जाएंगे तो बूम, देखिए असली चिकन डिनर आप लोग समय मिल गया है। यहाँ पर एक डेजर्ट का गिली सूट भी है, ये देखिए। इस चिकन को आप मारेंगे तो सिर्फ खून बहेगा, पर ये चिकन मरेगा नहीं। मैं AWM के बुलेट, फिर क्रॉसबो के बुलेट से भी नहीं मार पाया। फिर मैंने सोचा ग्रेनेड से मारा जाए, देखता हूँ क्या होता है। मैं हट गया पर वो नहीं मरा, फिर पैन से मारने की कोशिश की पर नहीं मरा। तो यही था। फिर आएंगे एक और वीडियो के साथ, तो गुड बाय और सी यू लेटर।